कीबोर्ड में साउंड कैसे लगाएं। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने कीबोर्ड में साउंड को लगा सकते हो, जो कि आप यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो जानने के लिए वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल के कीबोर्ड में साउंड को लगा सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको कीबोर्ड ओपन कर लेना है, चैटिंग लिस्ट ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रीफरेंस, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड ऑन की प्रेस, ये ऑफ है, इसको आपको ऑन कर देना है। फिर यहाँ पे वॉल्यूम ऑन की प्रेस, ये 0% है, यहाँ पे आपको वॉल्यूम को बढ़ा देना है। तो यहाँ पे 70 में 75 कर सकता हूँ। फिर यहाँ पे ओके कर लेना। फिर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आप किसी से भी चैटिंग करोगे तो आप टाइप करोगे तो वो साउंड आपका ऑन हो जाएगा, ये देख सकते हैं। ये आवाज़ कर रहा है, टिप टैप हो रहा है। तो आप किसी से भी चैटिंग करोगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल के कीबोर्ड में साउंड को लगा सकते हो। तो होप सो गाइस ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नीचे जाके कमेंट करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।